जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। आप सभी का छोटा भाई मैं अनुज पांडे आज आप सभी को एक ऐसी स्वदेशी चाय बनाने की विधि बताऊंगा जिसके निरंतर सेवन से आप पूरी ठंडी अपने शरीर के वात को, पूरी गर्मी अपने शरीर के कफ को और पूरे बरसात अपने शरीर के पित्त को सामान्य रख सकते हैं। एक लाइन में कहूँ तो आप इस पेय के निरंतर सेवन से अपने शरीर का वात, पित्त, कफ तीनों दोष संतुलित रख सकते हैं और एक निरोगी जीवन जी सकते हैं। साथ ही चाय का एक जो बहुत बड़ा मार्केट हमारे देश में चल रहा है, जिसकी वजह से एक मोटा पैसा जो कि चाय के ऊपर खर्च हो रहा है इस देश में, यह भी हम बचा सकते हैं। इस पेय को बनाने की विधि, इसमें लगने वाले एक एक औषधियों के नाम एवं मात्राएं और बनाने की विधि, सारा कुछ मैं आगे आप सभी को दिखाऊंगा। इसलिए अंत तक वीडियो को देखें और इस पेय का उपयोग आप अपने घर के बच्चों, बुज़ुर्गों, बड़ों, माताओं, बहनों सभी को करा सकते हैं और सभी के स्वास्थ्य के लिए सर्वोत्तम काढ़ा है। तो चलिए देखते हैं इस काढ़े को कैसे बनाएंगे और इसके क्या लाभ हैं। इसमें है इलायची, लौंग, काली मिर्च, अजवाइन, जीरा, मेथी। इन सभी को हमें पीस कर नहीं रखना है, जब ज़रूरत हो काढ़े की तब हमें बनाना है। और इनको हमें मिक्सर में भी नहीं पीसना है, नहीं तो मिक्सर की पर सेकेंड रोटेशन की वजह से इनमें मौजूद जो भी माइक्रोन्यूट्रिएंट तत्व हैं वो जल जाएंगे, क्योंकि ओवरहीट होने की वजह से। तो इनको हमें खल बट्टे पर या इस प्रकार के किसी मोर्टार पिस्टन पर ही कूटना है और कूट कर इनको दरकच करना है, मतलब ना तो पाउडर बने ना तो बिल्कुल साबुत रह जाए। और जो हम लोग बात कर रहे थे कि सुबह सुबह उठ के जो वैदिक बहनें हैं, वैदिक नारियां हैं, चाय की बजाय अगर इसका प्रयोग करें, ये इसमें चाय उनको का सबसे उत्तम विकल्प है। इसका सेवन करने से गैस, अपच, एसिडिटी, कब्ज, घुटने का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, खाने का न पचना, भूख कम लगना और साथ में कफ संबंधी विकार दूर होते हैं। अनुज भाई, इसका एक बार फिर से बता दीजिए सबके लिए कि इसमें क्या क्या है, कोई सब लोग नोट कर सकते हैं, आराम से बताइए। छोटी इलायची कितनी डाली है? ये 4 लोगों के लिए मैं तैयार कर रहा हूँ स्वदेशी चाय। जिसके लिए मैंने इसमें 3 इलायची ली है, 1 बड़ा चम्मच मैंने इसमें जीरा लिया है, आधे चम्मच मैंने इसमें अजवाइन ली है, 8 से 10 काली मिर्च ली है, करीब आधा छोटा चम्मच इसमें मैंने मेथी दाना लिया हुआ है, 1 से 2 लौंग है, 1 चम्मच इसमें सौंफ है। तो अनुज जी, ये छोटे बच्चों को कितनी मात्रा में दे सकते हैं? किसी को कफ 5 हो? वर्ष के बच्चे से लेकर 70 से 80 वर्ष तक के बुजुर्ग तक को आप इसको दे सकते हैं। बनाने का तरीका वही है जितना ये है। बनने के बाद काढ़े को आप जिसे पिलाना चाहें उसकी क्षमता एवं मात्रा के अनुसार उसे दे सकते हैं। इसका मैंने पहले खुद अपने पे 5 बार पी करके रिजल्ट ये देखा है कि चाय की जो तलब है वो इससे शांत हो जाती है। इसलिए हमने सोचा क्यों ना, ये अब सर्दी भी शुरू हो गई है और एक नया मेहमान हमारे आर्यवर्त में फिर घुस रहा है, ओमिक्रॉन करके ऐसी अफवाहें आ रही हैं। तो हम अपने और अपने परिवार को सुरक्षित रखने के लिए ऐसी ऐसी चीज़ें घर में उपयोग कर सकते हैं ना। बिल्कुल, इससे हमारे शरीर की रोग प्रतिकारक क्षमता भी बहुत तेज होगी, क्योंकि इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिनका उपयोग हम लोग नहीं करते। भोजन के रूप में तो हम करते ही हैं सामान्य रूप से इन सभी औषधियों का उपयोग, लेकिन अगर इनको हम पानी में पकाकर उपयोग करते हैं तो इनके तत्व पानी में उतर जाते हैं, क्योंकि पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिला दो उस रंग जैसा। तो वैदिक बहनें इस ऐसा काढ़ा सुबह उठते ही तैयार करके एक बर्तन भर के रख सकती हैं। बिल्कुल, जो घर का हाँ, सदस्य उठे उसको एक प्याली में डाल के दे सकती है बड़े आराम से। अब यहाँ पर देखिए, मैंने पानी रखा हुआ था काफ़ी देर से और ये पानी अभी उबल रहा है। अब हम इसमें अपना ये बना हुआ जो मसाला है, ये स्वदेशी चाय का मसाला सीधे ही इसमें डाल देंगे। और इसमें हम ये जो अंग्रेजी चीनी है उसका उपयोग नहीं करेंगे, उसमें हम शक्कर या गुड़ डालेंगे। थोड़ा सा ये हमारा वैदिक स्वदेशी स्वास्थ्यवर्धक काढ़ा,
ये इसमें 21 जड़ी बूटियां मिली हुई हैं, जैसे तुलसी, लौंग, जावित्री, ब्राह्मी, शंखपुष्पी, नागरमोथा, इलायची, धनिया, अश्वगंधा, गुड़मार वगैरह वगैरह। तो इसको हम बहुत थोड़ा सा करीब 2 से 3 चुटकी की मात्रा में ये भी हम ये 4 लोगों के लिए डाला है ना, इसका मतलब 1 जने का बनेगा 1 से 2 चुटकी। पर 1 जने का बनाइए ही मत, जब भी बनाइए पूरे परिवार का बनाइए। केटल ले लीजिए जिसमें गर्म रहता हो और उसमें बनाकर आप आधे लीटर 1 लीटर रख दीजिए और उसको आप 3-4 घंटे में 5 घंटे में आराम से 2-3 बार पीकर खत्म कर सकते हैं। और अनुज भाई, ये जो हमारी बहनें कॉरपोरेट में काम करती हैं, जो स्त्रियां, जो कन्याएं कॉरपोरेट में काम करती हैं, वहाँ पे काम का जैसे बर्डन होता है, दिन में 6-6 कप चाय के लेके वो करती हैं। ये काढ़ा बना के अपने साथ वो अगर कैरी कर लें अपनी कैटल में या कुछ, तो बीमारियों से भी बचेंगे, मोटापे से भी बचेंगे, स्ट्रेस से भी बचेंगे। बिल्कुल, पूरी तरह से सभी प्रकार के हेल्थ, वात, पित्त, कफ, 3 प्रकार के दोष शरीर में होते हैं जिनके बिगड़ने से कोई रोग होता है। इसके सेवन से शरीर का वात, पित्त, कफ तीनों संतुलित रहता है। ये अब हम इसमें डालेंगे, ये देशी शक्कर है, या गुड़ का भी उपयोग कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, देशी शक्कर है, गुड़ का बूरा, या इसको देशी शक्कर बोल सकते हैं। आप इसकी जगह पे खांड या गुड़ या मिश्री, तीनों में से जो उपलब्ध हो जाए उसका उपयोग आप कर सकते हैं। मिश्री भी कूजा की मिश्री होती है, जो धागे वाली होती है, घर में वही पीस के रखी है। बच्चों को तो दूध में स्वादानुसार आप इसमें डाल सकते हैं। मैं अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल रहा हूँ। आप सभी इस काढ़े को पूरी ठंडी अपने घर पर बनाएं। कहीं आपका 2 से 3 उबाल आने के बाद आपका काढ़ा तैयार है और इस काढ़े का सेवन आप पूरे परिवार को स्वस्थ एवं निरोगी रखने के लिए पूरी ठंडी में कर सकते हैं। किसी को खांसी आ रही है, सर्दी है, जुकाम है, बदन में दर्द है, बुखार है, इस काढ़े को 3 से 5 दिनों तक सेवन कराने से इस प्रकार से जो संक्रमित बीमारियां आती हैं, सीजनल फ्लू इसको कह सकते हैं, वो सभी सीजनल फ्लू ठीक हो जाते हैं। नो कोरेक्स, नो कफ सिरप, नो एंटीबायोटिक्स, नो एजिथ्रोमाइसिन, नो डाइक्लोफिनेक, नो पैरासीटामोल। कुछ भी एलोपैथी की दवा लेने की जरूरत नहीं है। हम हमारे रसोई घर में ही यह वैदिक पेय बना सकते हैं, जिसका उपयोग आप पूरे परिवार को स्वस्थ एवं निरोगी रखने के लिए कर सकते हैं। वंदे मातरम माता की।